आज राष्ट्रवादी काँग्रेस पक्षाकडून पवार यांनी अर्ज भरला बारामतीची सेवा त्या करतील दुसऱ्या पक्षांना सूचना केली नव्हती त्यांना सांगून उमेदवारी भरली भुजबळ असो कोणी नाराज नाही तिने नाराज पक्षात समन्वय आहे त्यांना सांगून अर्ज भरला आर एस एसने त्यांच्या मुखपत्रातून काही म्हटलं असेल याचा अर्थ असा नाही की ती भाजपची भूमिका आहे इच्छुक असणं चुकीचं नाही भुजबळ यांनी हे वरिष्ठ नेते आहेत

को किया, सभी हम यहाँ पर आए और हम सब लोगों ने हमारे जो अलायंस पार्टीज हैं भारतीय जनता पार्टी और शिवसेना उनको भी सूचना की कि हम हमारे इस उम्मीदवार का आग बन रहे क्योंकि ये बाई इलेक्शन है और बाई इलेक्शन में मेजॉरिटी से इलेक्शन होता है इसलिए हमारे जो मित्र पक्ष है पार्टनर्स है उनको हमने इन्फॉर्म किया नाराजगी की खबरें बहुत सारी चलाई नाराजगी की खबरें आप ही लोग चलाते हैं और आप ही लोग हम लोगों से उसका उत्तर मांगते हैं मेहरबानी करके ये महाराष्ट्र में बहुत नई प्रथा चालू हो गई है ये बंद होनी चाहिए मैं आपको बहुत जिम्मेदारी से कहता हूँ कि ये बहुत सब जितनी भी बातें ये पिछले एक दो दिन में प्लांटेड स्टोरी जो चलती है बिन आप लोग मत चलाइए मेरे को ऐसा लगता है कि आप लोगों में भी कंपटीशन बहुत बढ़ गया है इसलिए आप लोग वो कंपटीशन हमारे पर निकालने की तो कोशिश में भी दूर है महाविकास तो आघाड़ी में कितने मतभेद थे है और आगे आपको दिखेंगे ये आने वाला समय बताएगा अब लोकसभा के चुनाव में हम एक पूरे देश में कुछ माहौल का एडवांटेज उनको जरूर मिल गया और कुछ स्थानीय कुछ यहाँ से हम लोगों से भी कुछ जो जिसको कहते हैं कि अलायंस पॉलिटिक्स में क्योंकि हमारा ये प्रथम अवसर था और जो संशोधन उनको सुधारना करना पड़ेगा वो कर लेंगे विधानसभा में चित्र बिल्कुल अलग रहेगा अब थोड़ी बहुत कहीं मतलब सफलता मिल गई उसका मतलब ये नहीं है कि एकदम आप पेड़ पे चढ़ जाओ और सोचो कि बस अब हमने दुनिया जीती है मी स्वतः स्वतःसोबत परंतु सुद्धा इच्छुक होते असण काही चुकीचा नाही आहे आमचे भुजबळ साहेब वरिष्ठ नेते आहे आणि त्यांनी काही पण आम्हाला सूचना केली आणि त्याच्यानंतर सगळ्यांनी बसून जर एकमताने निर्णय घेतला त्यामध्ये काही वेगळा अर्थ काढायचा कारण नाही साहेब काय बोलले मी पण ऐकलं आणि म्हणून तुम्ही उभीच हे लावा लाच देखो ये तो लोकशाही की ताकद आहे और जिसको हमेशा ये परंपरा रही है कि जो भी ऑपोजिशन पार्टी जिसके 10 प्रतिशत विधायक या सांसद चुनकर आते हैं उनको विरोधी पक्ष नेता का दर्जा मिलता है अब 10 साल तक जो नहीं वो जीत पाए उसके बारे में आज हमने क्या टिप्पणी करना और अगर उनको 10 प्रतिशत से ज़्यादा मिल चुके हैं तो उनको शुभकामनाएं हैं अब वो अपना धर्म निभाए हम सबका का धर्म ऑर्गेनाइजर मैगजीन में जिस तरीके से टिप्पणी आती है उस पर पिछले 24 घंटे से ये लग रहा है कि बीजेपी के हार की वजह महाराष्ट्र ऑर्गेनाइजर के किसी भी एक व्यक्ति के व्यक्तिगत जो उनकी सूचना है या विचार है उसके बारे में हमको तो टिप्पणी करने की जरूरत ही नहीं है मैं आपको स्पष्ट बताता हूँ ना मुझे तो मालूम है ना भारतीय जनता पार्टी शिवसेना और हमारी एनसीपी का अलायंस आज है और अच्छे तरह से आगे टिकने वाले भाजपा